फूला? ये देखो जरा दोस्तों, नहीं कुछ नहीं हुआ। ठीक है, एक बार और करती हूँ। ये इसको फुलाने की कोशिश कर रही है। इतना बड़ा कहाँ फूलेगा यार। यार एक फूक से कुछ नहीं होगा, कम से कम 100 बार तो मार। अच्छा, हाँ। 100 बार फूक मारती हूँ। हाँ ठीक है। अब 100 बार मारेगी यार। अरे यार ये कैसे मार रहे हैं फूंक, ऐसे कहाँ कुछ होगा यार, इसको तो कुछ फर्क ही नहीं पड़ेगा। ये देखो भाई यार, ये खुद थक जाएगी ऐसे। 50 बार तो मार दी। हुआ? अरे यार तेरे से तो होएगा ही नहीं। क्या यार, भाई के मेरे को पास दे, टेक्निक है, भाई के मैं लिए करता वीडियो को हूँ। लाइक कर दो।